अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू प्रवाद की दुनिया। दोस्तों कैसे हो? उम्मीद करता हूँ अच्छे हो गए। अल्लाह आपको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। आज का व्लॉग शुरू कर रहे हैं। अभी आया था, उनका दाना वगैरह साफ़ किया, उनको और दाना डाला है। इधर भी लव बर्ड को दाना डाला है। कल हमारा जो ग्रीन फिशर का एक जोड़ा था, लव बर्ड का जोड़ा था, वो एक कल मर गया और एक रात को मर गया। दोनों ही चले गए। एक जो रात को मरा उसकी वीडियो भी बनाई है, वो भी इसमें लगाएंगे, दिखाएंगे आपको। ग्रीन फिशर का जोड़ा जो है हमारा, कबूतरों को छोड़ा माशाल्लाह। हमारे कबूतर ने भी अंडा दे दिया, एक कल दिया। अल्लाह खैर करे। देखो कब बच्चे निकलते हैं। ये माशाल्लाह 6 दिन का हो गया और ये माशाल्लाह 16 दिन का हो गया। ये डैनिश है। ये मुझे लगता है इसके मादे ना अंडे बंद है, ये अंडे नहीं देती। इसका भी अगर कोई आप लोगों को पता तो हमें इलाज बताएं, वरना फिर हम तो कुछ ना कुछ करेंगे। आज इनको डाला है पानी, दवाई वाला मेडिसिन डाल लिया पानी में। आज वो इनको पिलाना है ताकि ये जो हल्के फुल्के बीमार हैं ये ठीक हो जाएं। पता नहीं अब सर्दी लगी है या क्या मसला है, अल्लाह बेहतर जानता है क्या वजह बनी है। ये आ गए हैं दाने पे। अभी थोड़ी देर तक पानी रखूँगा इनका। इधर भी नहीं रखा, जावा को भी थोड़ी देर तक रखता हूँ। अभी ये कबूतर दाना वगैरह खा लें। मुर्गी को भी छोड़ते हैं। अभी उसका बाजरा पड़ा अंदर, वो खा रही है, बच्चों को भी खिला रही है। रात को हमें छापा लगाना याद नहीं रहा, लेकिन अल्लाह का शुक्र है फिलहाल तो ठीक है। पानी वगैरह लेकर निकाल दिया था, इसलिए अब फिट है। ये वाइट जो है इसका भी खतरा ही लग रहा है मुझे तो। ऊपर ही बैठा है ये, दाना वगैरह नहीं खा रहा। ये भी सुस्त हुआ है, अल्लाह खैर करे। गया थोड़ा नीचे को दाना वगैरह खा लो। फिर उड़ गया मुझे लगता है। ये माशाल्लाह डैनिश का भी, डैनिश कह रहा हूँ, सराजी का बच्चा, वो भी 6 दिन का हो गया, दूसरा 16 दिन का हो गया। 10 दिन का फ़र्क है इन दोनों में। बाकी साथ साथ आपको दिखाते रहते हैं रोज़। ये भी माशाल्लाह जाते हैं मटके में, ये भी इंशाल्लाह जल्दी अंडे देंगे। बाकी इंशाल्लाह अगले ब्लॉग में मुलाकात होती है। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। ये देखें दोस्तों, हमारा दूसरा लव बर्ड भी मर गया। कल इसके साथ वाला एक मर गया, ये आज मर गया। ये न्यू जोड़ा जो लेकर आए थे उनमें से दोनों ही मर गए हैं। इधर माशाल्लाह हमारे कबूतर ने अंडा दे दिया पहला। ये फिर रहे हैं दोनों, एक जोड़ा ये फिर रहा है। ये अब रखवाली का बैठा भाई।